हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हमारे पास ये 6 वायर का सेमी वॉशिंग मशीन का वॉश टाइमर है। तो आज हम लोग सीखेंगे इसका कनेक्शन कैसे करते हैं। इसका कनेक्शन करने का तरीका मैं बताता हूँ। क्योंकि ये 6 वायर है, तो इसमें जो नए टेक्नीशियन हैं, जो इस लाइन में नए आए हैं, उनको कन्फ्यूज़न रहती है कि पता नहीं इसका कनेक्शन कैसे होगा और कौन सा वायर कहाँ लगेगा। तो आज हम लोग वही फाइंड करेंगे, वही चीज़ सीखेंगे ये सीरीज़ के माध्यम से। हमारे पास ये एक सीरीज़ है, इस सीरीज़ के माध्यम से मैं आपको सिखाता हूँ। तो देखिए, इसमें जो है एक साइड ये 2 वायर है और एक साइड ये 4 वायर है। तो इस 4 वायर में 2 वायर हमारा बड़ा है और ये 2 वायर हमारा छोटा है। और इधर भी जो ये 2 वायर है, तो इसमें भी एक तार बड़ा है, ये एक वायर लंबा है और एक वायर ये हमारा छोटा है। तो इसी लंबे वाले वायर में से एक वायर जो है, जो टाइमर का सप्लाई जिसको चाहिए टाइमर को, क्योंकि टाइमर को सप्लाई मिलेगा तभी टाइमर एक्टिव होगा और काम करेगा। तो हम ये एक वायर को जो है टाइमर को इससे सप्लाई दे देते हैं। ठीक है जी, इस साइड 2 वायर है ना, उधर ही से सप्लाई देते हैं, वही सप्लाई जाएगा टाइमर को। और जो बच गया अब इधर ये 5 वायर, तो इस 5 वायर में जब हम टाइमर ऑन करेंगे तो देखेंगे कि इस सब में सबसे पहले जिस वायर में सप्लाई आएगा वो वायर हमारा चला जाएगा सेलेक्टर स्विच में। जो सेलेक्टर स्विच होता है उसमें कनेक्शन होगा। अगर आपके पास सेलेक्टर स्विच है मशीन में, कई मशीन आता है जिसमें अलग से सेलेक्टर स्विच नहीं होता है, जैसे कि कोई मशीन में 3 वायर का ही टाइमर होता है, तो आप उसमें भी इसको यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ कर सकते हैं वही मैं बता रहा हूँ। तो चलिए वीडियो को चालू करते हैं और कनेक्शन आपको समझाते हैं। तो सबसे पहले चलिए मैं सीरीज़ का लाइन जो है ऑन कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि सीरीज़ हमारा काम कर रहा है कि नहीं। ये देखिए, काम कर रहा है सीरीज़, और उसमें सप्लाई वो उसको करने के बाद अब मैं टाइमर को ऑन करता हूँ। तो टाइमर को ऑन करने के बाद हम देखते हैं कि जिस वायर में सबसे पहले सप्लाई आएगा वही वायर हमारा जाएगा सेलेक्टर स्विच में। तो इसमें नहीं आया कुछ भी, इसमें भी नहीं कुछ आया। ये देखिए, इसमें आ गया, तो ये वायर हमारा चला जाएगा कहाँ, सेलेक्टर स्विच में। ठीक है जी। तो सेलेक्टर स्विच में देने के लिए और एक ये वायर, तो अब हम इस दोनों को जोड़ देंगे। ठीक है, इस दोनों वायर को आपस में जोड़ देंगे। तो इसको दोनों को जोड़ने के बाद ये तो मालूम पड़ गया कि अभी 2 वायर हो गया सेलेक्टर स्विच का। अगर आपके मशीन में सेलेक्टर स्विच है तो थिम्बल लगा करके, या किसी टाइमर थिम्बल लगा हुआ भी आता है, एक सेलेक्टर स्विच में दोनों पिन को लगा दो, दो साइड, कोई साइड चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब बच गया ये एक तार, ये तार हो जाता है बर्जर का। जैसे कि आप मशीन स्टार्ट करते हैं और जितना पे भी आप टाइमर रखते हैं उतना देर मशीन चलने के बाद जब मशीन बंद होने पे आता है तो एक अलार्म सा बजता है मशीन में, उसको बर्जर बोला जाता है। तो ये उसी का वायर है, तो बर्जर स्विच में चला जाता है, जिससे आपको पता चलेगा कि हाँ टाइमिंग पूरा हो गया और अब मशीन बंद हो जाएगा। तो अगर आपके मशीन में बर्जर है तो बर्जर वाले में पिन में लगा दें किसी में भी, और नहीं है तो इसको टेप मार के इसको कैंसिल कर सकते हैं, ऐसे ही छोड़ सकते हैं। अब बच गया हमारे ये 2 वायर। तो इस दोनों वायर से अब ये कंफर्म हो गया कि ये 2 वायर जाएगा कहाँ, मोटर में सीधा चला जाएगा। क्योंकि हमारे मशीन का मोटर बारी बारी से दोनों साइड घूमता है, एक बार इस तरफ और एक बार इस तरफ। तो यही टाइमर जो है बारी बारी से दोनों तार को सप्लाई देता है, एक बार इधर के लिए और एक बार इधर के लिए। तो ये दोनों तार चला जाएगा हमारा कहाँ, सीधा मोटर के कनेक्शन में चला जाएगा। तो ये मोटर में जाएगा 2 वायर। अब हम चेक करते हैं कि बारी बारी से दोनों में सप्लाई आता है कि नहीं। ये देखिए, अभी इसमें दे रहा है, अब चला गया, अब इसमें देगा। देखिए, इसमें दिया, फिर थोड़ा देर बाद इससे कटअप हो जाएगा। देखिए, अब इसमें आ गया होगा, देखिए आ गया।
अब इसमें से भी थोड़ा देर में कटअप ले लेगा। ये सब काम टाइमर करता है, कितना देर मोटर को सप्लाई देना है, फिर दूसरे तार को देना है। ठीक है जी, देखिए, उम्मीद है कि आपको वीडियो समझ में आएगा कनेक्शन। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। और हमेशा मैं टेक्निकल एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन पे ही वीडियो बनाता हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन जाएगा। नोटिफिकेशन का बेल भी दबा दें। थैंक यू।